आज आपको बड़ी सिंपल एक रेमेडी बताऊंगी। सर्दियों की सौगात भी कह सकते हैं। आपकी आंतों को और आंतों के बैक्टीरिया को, हेल्दी बैक्टीरिया को मदद करते हैं। सर्दी खांसी से आप बचेंगे। इसको कहते हैं फर्मेंटेड गार्लिक। आपने गार्लिक ले लेना है लहसुन के जवे, उसके अंदर आपने टूथपिक से सुराख कर लेना है और एक जार के शीशे के जार में आपने वो गार्लिक डाल लेने हैं, पूरे 20-25 गार्लिक, और उसके ऊपर आपने रॉ हनी डाल देना है और उसको आपने अपने किचन में कहीं कैबिनेट में रख देना है, साइक वाली जगह पर। कुछ दिनों के बाद हिलाते रहना है। हर रोज़ उसका ढकना खोल के उसकी जो गैस बनती है फर्मेंटेशन की वो निकाल दें। कम से कम 1 हफ्ता आप ऐसे करेंगे, आपका फर्मेंटेड गार्लिक तैयार हो गया। ये हनी आप बच्चों को भी दें, खुद भी यूज़ करें। खांसी से भी बचेंगे और आपकी डाइजेशन और गट बैक्टीरिया भी आपके जो है वो हेल्दी होंगे।